अगर आपको हमेशा कफ जमा रहता है, आपको ऐसा महसूस होता है कि आपके गले में खराश रहती है कफ की वजह से, आपको महसूस होता है कि आवाज़ भी आपका पूरा जब भी बात करते हैं तो आधा में आपका कफ आपका आवाज़ को अच्छे से नहीं निकलने देता है, रोक लेता है, हमेशा आपको गला बझा बझा टाइप का महसूस होता है कफ के कारण, तो बहुत ही कारगर उपाय बता रही हूँ। रोज़ सरसों का तेल नाक में डाल करके सोइए और रुई में थोड़ा सा रुई लीजिए और उसमें सरसों का तेल डिप करके डालिए रुई में और इस तरह अपना नाक में निचोड़ लीजिए 2-3 बूंद, दोनों नाक का छेद में डाल लीजिए और सो जाइए। सोते समय डालिए। उस तरह वो कफ जो भी अंदर में आपको महसूस होता है गला में पूरा जमा हुआ कफ, वो धीरे धीरे रोज़ रोज़ 1 महीना लगातार डाल करके देखिए, आप सारा कफ आपका निकल जाएगा। बहुत ही अच्छा लगेगा और गला एकदम साफ़ महसूस होगा आपका, करके देखिए।